वीडियो। जैसे कि आप सबको पता है कि मैं आज आया हूँ आप लोगों को एक नया वीडियो फिर से प्रोवाइड करने। इन दिस वीडियो हम गोना शो यू हमारे गांव में कितना पानी हो रहा है। मतलब पानी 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 बहुत ही पानी हो गया है। एंड यहाँ कंडीशन बहुत ही ख़राब चल रहा है हमारे यहाँ। एंड लगातार 1 महीना तो मे बी 1 वीक हो गया होगा, इतने दिनों से बारिश हो रहा है लगातार। एंड उसके वजह से इतना पानी हो गया कि हमारा रहने का मतलब कोई जगह बचा नहीं है। पर बस घर ही बचा है, घर के ऊपर। कोई बात नहीं, मैं आपको इस वीडियो के जरिए मैं दिखाऊंगा कि मुझे इतना तो बोलना नहीं आता, कैसे एक्सप्लेन करूँ मुझे नहीं आता, पर कैसे वीडियो के जरिए आपको पता चल जाएगा कंडीशन क्या है इस बंडे का, है ना। सो या keep watching this video till the end. I'll show you everything through this video. Give it a thumbs up if you like this video, and if you don't, then I don't know what. Okay, start करते हैं ना, bye. जैसे कि आपको वीडियो देख के पता चल गया होगा, इंसानों से लेकर जानवरों तक का रहने का कोई जगह नहीं रहा। और इसे देख के आपको लग रहा होगा कि ये क्या है। असल में ये एक रुत है जिसके ऊपर से पानी बह रही है, और यही गंदा पानी किसानों का खेत फसलें बर्बादी करने का कारण बने। और इंसान है तो कुछ भी खा के अपना पेट भरा लेगा, पर गाय और बकरियों के लिए खाने का अभी कोई घास नहीं रहा। इसीलिए गायों के लिए धान का चोखा केर और बकरियों के लिए पैरों का पट्टा काट के दिए जा रहे हैं। जैसे कि आप सबको पता है, पानी खुद का मालिक है, पानी पे किसी का जोर नहीं। और ये पानी जा रही है खेत में किसी के ज़मीन से गुजरते हुए, और मुझे लगता है अगले 2-3 साल बाद उन्हीं किसी की ज़मीन से ये पानी एक अपना रास्ता क्रिएट कर लेगा। मतलब यहाँ पे पानी का एक लंबा सा रिवर बनेगा जो कि पानी के द्वारा निर्माण किए जाएंगे। और यही रहा अपना गांव का एक नज़ारा, और इन्हीं के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।